अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ये देखें बारिश लगी हुई है जद्दा में। बहुत ही ज़ोर से बारिश लगी हुई है, सुबह की लगी हुई है। 3-4 घंटे से मुसलसल बारिश लगी हुई है। जो लोग बोलते हैं कि जद्दा में बारिश नहीं होती है, देख लें अपनी आँखों से कितना पानी जमा हो गया। अल्लाह खैर करे। बहुत ही ज़्यादा बारिश का मंजर है। सुबह 4 बजे से ये बारिश लगी हुई है, ये देख सकते हैं आप लोग। हर तरफ पानी पानी है, हर तरफ पानी पानी है।